गाड़ी में सिक्योरिटी की लाइट है स्टिल ऑन है और गाड़ी क्रंक नहीं कर रही। ठीक है, ये देखें, ये भी एक ट्रिक है, वो लगाते हैं ऐसे। मीटर में आप देख सकते हैं सिक्योरिटी की लाइट इसकी ब्लिंक कर रही है अब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। ये जो गाड़ी है निसान पेट्रोल है, 2015 मॉडल है। गाड़ी हमारे पास आई थी, गाड़ी की स्टार्टिंग लंबी थी, गाड़ी लंबा सेल्फ ले रही थी, फिर स्टार्ट हो रही थी और इसको ज़्यादा सेल्फ मार मार के ये गाड़ी हमारी चली गई है जी सिक्योरिटी में। ये देखें, गाड़ी का इग्निशन स्विच ऑन है और ये इसकी सिक्योरिटी की लाइट देखें कंटिन्यू ऑन है। इसको यहाँ पे स्विच ऑन होने पे बंद होना चाहिए, लेकिन ये बंद नहीं हो रही, जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, ना ही क्रंक कर रही है। ये देखें, क्रंक ही नहीं कर रही। ये देखें, ब्रेक पे पाँव रखा है, इसको एक दफ़ा पुश करेंगे, यहाँ पे गाड़ी क्रंक करनी चाहिए, नहीं कर रही। ये देखें, तो मीटर में चेक इंजन की लाइट आ रही है लेकिन सिक्योरिटी की लाइट नहीं बंद हो रही। तो स्कैनर लगाया हुआ है, ECM को कम्युनिकेशन नहीं कर रहा। बाकी ABS में एक ही कोड आ रहा है, ABS में, डिफ्रेशन लॉक में। ये देखें, U1000 कैन कम्युनिकेशन सर्किट। HVAC में भी सेम यही कोड है और ट्रांसमिशन में भी सेम यही कोड है। ये देखें, डिफ्रेशन लॉक में भी यही है और IPDM में भी यही है। ऑटो बैक डोर में भी सेम यही है। अब सबसे पहले एक दफ़ा क्लियर करते हैं, रेस कोड करते हैं। तो कोड क्लियर करने के बावजूद भी सेम वही कोड आ रहे हैं। अब हमने क्या करना है, इसको ABS में जाना है और इसका ब्रेक स्विच है वो भी देख लेते हैं, ब्रेक दबाने पे काम कर रहा है कि नहीं। गाड़ी बिल्कुल ठीक थी, इसको ज़्यादा क्रंक करने की वजह से सिक्योरिटी में चली गई। यार डाटा स्ट्रीम में गए, यहाँ से मेन सिग्नल में गए, यहाँ से स्टॉप लैंप स्विच में गए, इसको ओके किया, यहाँ से स्विच ऑन है गाड़ी का। ठीक है, ये लाइट ऑन है और ये क्रंक ही नहीं कर रहा। ठीक है, ये देखें, ब्रेक पे पाँव रखा है और यहाँ से भी ऑन है। ठीक है, जब तक ये लाइट बंद नहीं होगी तब तक गाड़ी क्रंक नहीं करेगी। तो सबसे पहले हम करते हैं ऐसे कि इसकी एक दफ़ा बैटरी वाली जो वायर है उसको उतारते हैं। ये भी एक ट्रिक है, बैटरी की वायर उतार के चेक करते हैं कि लाइट जाती है कि नहीं। गाड़ी में क्रंक सेंसर का कोड आ रहा था जब आई थी, तो इसको ज़्यादा सेल्फ मारने पे गाड़ी ऑटोमेटिकली सिक्योरिटी में चली जाती है। निसान में ये प्रॉब्लम है, आप ज़्यादा क्रंक करवाएंगे गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी तो ऑटोमेटिकली ये सिक्योरिटी में चली जाएगी। तो इसमें भी सेम यही मसला हुआ है। तो उसके लिए एक ट्रिक है, ये वाला बैटरी की वायर आपने 1 मिनट के लिए उतार के रखनी है। ठीक है, उसके लिए आपने इसको एक दफ़ा रिफ़्रेश भी करना है। नेगेटिव वाली ये जो केबल है इसको आपने इसके साथ भी लगाना है, कुछ सेकंड के लिए लगा के फिर इसको लगाते हैं, फिर चेक करते हैं। सर ये मेरे पास है, इसको लगाते हैं ऐसे। ठीक है, 5 सेकंड हो गए और 1 मिनट भी पूरा हो गया। अब इसको लगाते हैं, एक दफ़ा चेक करते हैं। अगर तो लाइट चली गई फिर तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं गई फिर हम चेक करेंगे ये IPDM इसका। पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को चेक करता हूँ मैं, जिस तरह आपको पता है। अच्छा जी, स्विच ऑटोमेटिकली ऑफ हो गया। अभी ये देखें, स्विच ऑफ पे लाइट सही ब्लिंक कर रही है। अब मैं स्विच ऑन करता हूँ, ये स्विच ऑन किया और लाइट दोबारा कंटिन्यू आ गया। इसका क्या मतलब है, जो ट्रिक है वो कामयाब नहीं हुआ और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही। स्टार्ट आपकी तब भी नहीं होगी, आपने ये भी चेक करना PRND वाली लाइट आ रही है कि नहीं। तो ये आ रही है, बस मसला इसका सिक्योरिटी का ही है। चेक करते हैं क्या मसला है। अच्छा जी, सबसे पहले हमने इसका प्रोग्राम करना है। अबू धाबी में जाएंगे, ये मिडल ईस्ट गाड़ी है, गाड़ी का इग्निशन स्विच ऑन है, सिक्योरिटी की लाइट ऑन है। अबू धाबी को सिलेक्ट किया, यहाँ से हमने पेट्रोल को देखना, पेट्रोल निसान पेट्रोल कहाँ पे है, 80, ये आ गया पेट्रोल 80। ठीक है, इसको सिलेक्ट कर लिया। यहाँ से Y62 को सिलेक्ट किया, 2012 को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो इसका एक दफ़ा प्रोग्राम करते हैं। ये नेट्स में जाना है, निसान एंटी नेट्स थीव सिस्टम, इसको सिलेक्ट किया। ये ओके कर देना है इसको। कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट। तो ये देखें, सिक्योरिटी की लाइट ऑन है, इसको बंद करते हैं। तो आफ्टर रिप्लेसिंग ऑपरेशन में जाते हैं हम, रिप्लेस ECM में जाते हैं।
ठीक है, 3 ऑप्शन है। रिप्लेस ECM में जाना है हमने, यहाँ से यस में जाना है। ये देखें प्रोसीजर एरेस ऑल रजिस्ट्रेशन की एड्स, ठीक है, ये आपने पहले फॉलो कर लेना। यहाँ से यस कर देना इसको। टर्न ऑन द एमरजेंसी लैम्प, टर्न ऑफ द इग्निशन स्विच। अच्छा जी, एमरजेंसी लैंप ऑन कर दिया। अब वो बोलता है आपका इग्निशन स्विच जो है वो ऑफ़ होना चाहिए, तो इग्निशन स्विच को ऑफ़ कर देते हैं। हमारे हैज़र्ड ऑन हो गए हैं चारों, इग्निशन ऑफ हो गया। यहाँ से ओके कर देते हैं। कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट, तो की आपकी अंदर होनी चाहिए। ये प्रोसीजर आपने फॉलो करना है। इसमें ओल्ड पासवर्ड भी बता दिया उसने और न्यू भी बता दिया। ये पुराना वाला आपका 69641589, ये इसका न्यू है, हमने एंटर करना है इसमें, ठीक है। ये न्यू वाला पासवर्ड 1589 ऑटोमेटिकली इसने निकाल दिया। अब इसको हमने ओके कर देना है। अब वो बोलता है कि ये सारा प्रोसीजर आपने पढ़ लेना और इसको ओके कर देना है। कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट, फिर यहाँ से हमने ओके कर देना है। पुश बटन वो बोलता है कि आपका प्रेस होना चाहिए कुछ सेकंड के लिए, ठीक है। इग्निशन स्विच ऑन हो गया और यहाँ से हम इसको फटाफट ओके कर देते हैं। कम्युनिकेशन प्लीज़ वेट, सिक्योरिटी की लाइट इसकी चली गई है, ये देख सकते हैं। तो यहाँ से टर्न ऑफ बता रहा है, ऑफ़ कर देते हैं। यहाँ से इसको ओके कर देते हैं। प्रेस द बटन इग्निशन स्विच, वन टच द बटन इग्निशन स्विच, ठीक है। द इग्निशन स्विच विल बी ऑटोमेटिकली स्विच टू ऑन पोजीशन, ठीक है। इसको एक दफ़ा प्रेस किया, ओके कर दो। जैसा इग्निशन स्विच विल बी ऑटोमेटिकली स्विच ऑन पोजीशन, हाँ, ओके करो। वेट मोर 3 सेकंड, टर्न ऑफ द इग्निशन स्विच। तो यहाँ से कंफर्म करो। ये दूसरा की नहीं है मैचिंग कंप्लीट है। मैचिंग कंप्लीट, तो ये मैचिंग कंप्लीट ओके कर दिया। की रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। अभी इग्निशन स्विच हमने ऑफ़ करना है, बज़र ऑफ़ करना है पहले। ये इंडिकेटर हमने ऑफ़ कर दिया, स्विच को बंद कर देना। अब स्विच को एक दफ़ा बंद करेंगे, उसके बाद आपने फोकस करना है कि इसकी 5 दफ़ा जो सिक्योरिटी की लाइट है ब्लिंक करेगी। ये देखें, स्विच ऑन करूँगा, ये सिक्योरिटी की लाइट 5 दफ़ा ब्लिंक करेगी। फिर उसके बाद हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुल हो गया। गाड़ी को आप करते हैं जी स्टार्ट। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसका जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुल हो गया। तो इस तरह अगर आपके पास भी इशू आता है तो आप भी एक दफ़ा बैटरी की वायर उतार के देख लें। अगर नहीं मसला हल होता है तो फिर इसको इस तरह प्रोग्राम करें, आपका मसला क्लियर हो जाएगा। गाड़ी को फिर बंद किया, दोबारा स्टार्ट किया, तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई है, ये देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।